दोस्तों हम लेके आए हैं ओसी मशीन सेकंड हैंड, ये वाली, ये और इसके साथ ये है एक और मशीन और एक कंप्रेसर। और हम इनको दिल्ली ले जाएंगे, काफ़ी दिनों से बंद पड़ी है, उसकी दिल्ली सर्विस कराएंगे करोलबाग, उसके बाद काम स्टार्ट करेंगे इसका, फिर बताएंगे आपको इसका रिजल्ट। ये वाली मशीन, बाय।